पापा लूज रखो मेरा, मैं कंट्रोल कर रहा हूँ अपने। ओके वीडियो बन रहा है ना? हाँ सर। हाँ लूज। ठीक है, नो प्रॉब्लम। ये है टेक्निक। छोड़ दे, पूरा छोड़ दिया। डिसेंडर निकाल दे, डिसेंडर निकाल दे। लॉक करो कुछ करो। हाँ हाँ, खतरनाक स्लिप कर रहा है यार, अगर इसमें नहीं आएगा। हवा कैसा है? It's all because of a fog. हाँ, बिकॉज ऑफ फॉग। इस क्रैब में है अभी। ठीक है, छोड़ दे। हाँ चलो दोस्तों देखिए, ये भी मेरे जॉब का एक पार्ट है। ये भी हम लोग एक्टिविटी हम लोग कराते हैं, और ये हम लोग ना उदयपुर में करवा रहे थे ये एक्टिविटी। और ये होटल का स्टाफ है। देखिए बंदा बहुत स्ट्रांग बंदा था। ये बेसिकली डेमोन्स्ट्रेशन चल रहा था कि होटल के जीएम को हम दिखा रहे थे कि सब कुछ सेफ है, डरने की कोई बात नहीं है। और इस बंदे ने ना बहुत परफेक्टली किया। थैंक यू।